بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں اپنے یوٹیوب چینل یو سی مارکیٹنگ پر۔ آج ہم آپ کو وزٹ کروائیں گے ڈی ایچ ایف اے 6 اسلام آباد کا سیکٹر C3۔ C3 کے اندر ڈیولپمنٹ کا کام جاری ہے کافی تیزی کے ساتھ۔ آپ کو اس کا اندر کا وزٹ کرواتے ہیں، کون کون سی گلیاں ڈیولپ ہو رہی ہیں، کون سا ایریا ڈیولپ ہو رہا ہے، اور اندر آپ کو پرائز بھی بتائیں گے اور ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ بھی دکھائیں گے۔ آج کی ویڈیو آپ پوری دیکھیے گا۔ B3 کی آلریڈی ہم اپلوڈ کر چکے ہیں ڈیولپمنٹ، ابھی ہم جا رہے ہیں C3 کی طرف۔ B3 سے گزرتے ہوئے یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ اس وقت یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اوور ہیڈ واٹر ٹینک بن رہا ہے، ساتھ ہی مسجد کا کام سٹارٹ ہوا ہوا ہے، بن رہی ہے یہاں پہ B3 کے اندر، اور سامنے یہاں پہ مینٹیننس آفس اور اس کے ساتھ ہی شاپس وغیرہ کمرشل بنا دی ہیں ڈی ایچ اے نے، کیونکہ ڈی ایچ اے نے یہاں پہ فزیکل قبضہ دے دیا B3 کے اندر۔ سامنے C2 ہے اور رائٹ سائڈ پہ میرے B3 ہے۔ B3 کے اندر اوور ہیڈ ٹینک اور مسجد بن رہی ہے، آگے آپ کو یہ شاپس بھی نظر آ رہی ہیں C2 والی سائڈ پہ، اور رائٹ سائڈ پہ B3 ہے۔ ابھی ہم آپ کو لے کے جائیں گے آگے C3 کی سائڈ پہ، C3 ایکسٹینشن بھی اس کو بولتے ہیں، وہاں پہ اس وقت کافی تیزی کے ساتھ ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے، کچھ نئی کٹنگ بھی آ رہی ہے، کچھ پرانے پلاٹس کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ تو کافی زیادہ لوگوں کے کمنٹس آ رہے تھے کہ بی سی 3 کا قبضہ دیا جا رہا ہے، پلاٹ کب ڈیولپ ہو رہے ہیں، اور اس کے اوپر کافی زیادہ لوگوں پوچھتے رہتے ہیں۔ تو آج ہم نے سوچا آپ کو ڈیولپ اور ڈیولپمنٹ دکھاتے ہیں اور ساتھ ساتھ بتاتے بھی ہیں۔ آج تھوڑا سا موسم ایسا ہے، اسموکی ہوا ہوا ہے، اسموکس آپ کو پتا ہے پنجاب میں پھیلی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے تھوڑا ویو کلیئر نہیں ہے۔ چلیں ہم کوشش کرتے ہیں آپ کو جو ہو سکا دکھاتے ہیں۔ اس طرف آپ دیکھیں تو یہ B3 ہے، کافی دفعہ ہم دکھا چکے ہیں، آلموسٹ 1200 جو پلاٹس کا قبضہ دیا گیا تھا اس کے اندر یہ ڈیولپ پلاٹس ہیں۔ اس میں کچھ ایریا ابھی گلیاں وغیرہ سیدھی کرنے والی تھی، جو فٹ پاتھ وغیرہ لگنے والے تھے وہ لگائے جا رہے ہیں، اور B3 کے اندر آپ کو ابھی ہم لے کے جائیں گے، C3 کے اندر سوری لے کے جائیں گے۔ یہ B3 آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ آگے سے ہم لیفٹ ہوں گے تو سیدھا چلے جائیں گے C3 کی طرف۔ تو یہ جو ایریا ہے یہ C2 ہے، C2 کے اندر بھی 2 پارک بن رہے ہیں، B3 کے اندر 4 پارک بن رہے ہیں۔ اس وقت سولر لائٹ انسٹال ہو چکی ہے یہاں پہ، آپ دیکھ سکتے ہیں کافی ڈیولپمنٹ ہے، یہ پچھلے 3-4 مہینے کے اندر بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ڈی ایچ اے کے اندر، ڈی ایچ اے فیز 6 کے حوالے سے۔ ڈی ایچ اے فیز 6 اس وقت بہترین انویسٹمنٹ اگر آپ کرنا چاہیں اگلے 2-3 سال کے لیے، اگر آپ کا پلان ہے تو یہ اسلام آباد کے اندر، سمجھ لیں کہ اسلام آباد CDA جیسے سیکٹرز ہیں صحیح ہوگا۔ ڈی ایچ اے 2 کی اور 5 کی اور 6 کی اگر پرائز کی بات کی جائے اس وقت تو کافی زیادہ ڈفرینس چل رہا ہے۔ ڈی ایچ اے 2 کے اندر اس وقت کیونکہ وہ فل میچور سیکٹر ہے، وہاں پہ 4 کروڑ سے 6 کروڑ تک پرائز ہے ایک کنال کے پلاٹس کی۔ 5 کے اندر اگر بات کی جائے تو اس وقت جو منیمم ریٹ ہے 2.5 کروڑ ہے، اور میکسیمم وہاں پہ بھی 4.5-5 کروڑ روپے ریٹ ہے اس وقت 5 کے اندر اچھے پلاٹ کا۔ تو اسی طرح اگر آپ 6 میں انٹری مارتے ہیں تو 6 میں اسٹارٹنگ پرائز آپ کو 1 کروڑ میں بھی کنال کا پلاٹ مل سکتا ہے، 1.25 کروڑ کے اندر ڈیولپ پلاٹ قبضے والا، اور 1.25-1 کروڑ سے لے کے تقریباً 2 کروڑ تک قبضے والے پلاٹ، جہاں پہ فوراً گھر بنانا چاہیں آپ بنا سکتے ہیں۔ اجازتیں سیکٹر اے کے اندر ڈی ایچ اے اجازت دے چکا ہے دسمبر کے اندر، 2024 دسمبر کے اندر گھر بنا سکتے ہیں آپ۔ اسی طرح اگر آپ آئیں آگے B3 کے اندر بھی ریسنٹلی ڈی ایچ اے نے قبضے کا اناؤنسمنٹ کیا ہے C2 اسی B3 کے اندر، جہاں پہ پارک مسجد آپ کو پیچھے دکھائی ہے وہاں پہ بن رہی ہے، اوور ہیڈ واٹر ٹینک بن رہا ہے، شاپس بن چکی ہیں، مینٹیننس آفس بن چکا ہے، بہترین اس وقت ڈیولپمنٹ چل رہی ہے۔ ابھی یہ رائٹ سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ دونوں طرف آپ کو ڈیولپمنٹ، ابھی ہم آپ کو C3 کا وزٹ کروائیں گے پراپر۔ C3 کے اندر کافی ہے بڑے لیول پہ ڈیولپمنٹ چل رہی ہے، تو وہ آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ جیسے یہ سامنے آپ کو بریج نظر آ رہا ہے، یہ کراس کریں گے ہم تو آگے C3 اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ C3 بہت بڑا سیکٹر ہے، C3 ایکسٹینشن، اس کو کوٹا روڈ سے بھی رستہ دیا جائے گا فیوچر میں، اور اس کے اندر ڈیولپمنٹ اس وقت کافی زیادہ لوگوں کے پلاٹس ہیں اس کے اندر C3 کے اندر، تو ڈیولپ پلاٹ آپ کے ہو رہے ہیں۔ امید یہی کی جا رہی ہے دسمبر جنوری تک یہاں پہ بھی پلاٹس کا قبضہ جو تیار ہو جائیں گے ان کا دے دیا جائے گا، اور مزید بھی پلاٹس تیار کیے جائیں۔ رائٹ لیفٹ آپ کو دونوں سائڈیں آج وزٹ کروائیں گے، ہم کوشش کریں گے کہ جتنا وزٹ ہو سکتا ہے آپ کو کروایا جائے گا۔ تو یہاں سے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس وقت ڈیولپمنٹ کی صورتحال کیا ہے۔ یہ اس وقت شروع کی بالکل گلیاں تھیں جو پہلے سے ہی کافی حد تک ڈیولپ تھی، ان کو ابھی بلیک ٹاپ کیا جا رہا ہے، جہاں ان میں فٹ پاتھ پارکنگ کا سسٹم، سیوریج کا سسٹم، مین ہولز، اسٹریٹ لائٹس، الیکٹرسٹی، تمام جو چیزیں مسنگ ہیں جو رہتی ہیں وہ یہاں پہ پرووائڈ کی جا رہی ہیں اس وقت۔ اور آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں، گلیاں بھی دکھاتے ہیں اس وقت، آپ دیکھ سکتے ہیں خود سے بھی کہ اسٹریٹس کے اندر فٹ پاتھ وغیرہ یہ لگ رہے ہیں اس وقت۔ آپ صورتحال یہ ہے، یہ C3 جو سیکٹر ہے اس کا آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ہم لوگ۔
DHF 6 का C3 एक्सटेंशन, C3 सेक्टर है ये। इसके अंदर इस वक्त डेवलपमेंट जो हो रही है वो आपके साथ शेयर कर देते हैं। ये काफ़ी हद तक जो है कुछ गलियां इसकी तैयार हुई हुई हैं, वो आपको विजिट करवाते हैं और आगे जो है इसके अंदर प्राइसेस की भी बात कर लेते हैं। एक कनाल की कैटेगरी के प्लॉट से इसके अंदर एक कनाल की फिलहाल ज़्यादा नहीं है, तो एक कनाल की जो प्राइस है वो मिनिमम जो है वो मैक्सिमम आपको बता देते हैं। डेवलप प्लॉट जो है, अच्छा प्लॉट आपको 110 से स्टार्ट होकर 125 तक आपको कॉर्नर प्लॉट्स मिल जाते हैं यहाँ पे, तो बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है इस वक्त। अगर नॉन डेवलप आप बात करें, नॉन डेवलप गलियाँ में आपको तकरीबन 85 से लेके 95 तक के प्लॉट्स मिल जाते हैं जो अभी नॉन डेवलप हैं। बिल्कुल लोअर रेट चल रहे हैं इस वक्त कनाल के प्लॉट्स के। ये इस्लामाबाद के अंदर आप देखा जाए तो एक कनाल का प्लॉट इतना सस्ता आपको कहीं भी नहीं मिलेगा ना, तो ये इन्वेस्टमेंट इस वक्त इस हिसाब से अगर देखी जाए तो काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये काम हुआ है, फुटपाथ वगैरह लगे हुए हैं, तो इस तरह का काम जो पेंडिंग्स हैं वो अभी डेवलपमेंट हो रही है इस वक्त C3 के अंदर, काफ़ी बड़े लेवल पे हो रही है। ये आपको पूरा का पूरा हम कोशिश कर रहे हैं जितना विजिट हो सकता है आज दिखा दें। नीचे ऊपर सारी जगह पे आपको नजर आएगी डेवलपमेंट होती हुई इस तरफ, ये नीचे डाउन चल रही है इस वक्त सारी की सारी गलियाँ जो भी हैं। ये गलियाँ देखिए ब्लैक टॉप हुई हुई हैं, तो ये शुरू की गलियाँ ऊपर वाली हाइट पे जब हम इंटर होते हैं बीच से, तो लेफ्ट साइड पे ये है सारी की सारी गलियाँ। ये इस वक्त सूखते हाल है, सामने आप देखें ये तमाम तर गलियों के अंदर इस वक्त काम हो रहा है, फुटपाथ का, मेन होल्स का, अभी इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई, स्ट्रीट लाइट्स जो होती हैं वो लगनी है, सेवरेज का काम कंप्लीट किया जा रहा है। सामने आप देख सकते हैं दूसरी साइड पे अभी मौसम ऐसा है कि सामने दूर तक व्यू नहीं आ रहा, लेकिन ये सूरत हाल ओवरऑल पूरे सेक्टर के अंदर जो है वो तकरीबन आपको बता देते हैं वन से लेके 30-40 तक जो स्ट्रीट्स हैं उसके अंदर काम इस वक्त हो रहा है, 1 से लेके 40 तक, और आगे कटिंग हो रही है 1 से 40 तक जो स्ट्रीटें हैं उसके अंदर कटिंग हो चुकी है, ब्लैक टॉप हो रहा है, सेवरेज का काम हो रहा है। आप सामने देख सकते हैं वो नीचे तक आपको नजर आ रहा है और आगे हाइट पे भी नजर आ रही होगी सारी कटिंग। ये इस वक्त सूरत हाल है ओवरऑल, आप देख सकते हैं ये बेसिकली काम जो हो रहा है इस वक्त ये डेवलपमेंट चल रही है C3 के अंदर। ये पहले भी आपने विजिट किया होगा C3 के अंदर, लेकिन इतनी डेवलपमेंट आपको कहीं नहीं नजर आई होगी। अभी जो डेवलपमेंट हो रही है ये आपके सामने हम रख रहे हैं। ये सूरत हाल है DHF 6 C3। तो यहाँ पे आपको प्राइस अपडेट कर दी है। इसी तरह B3 के अंदर अगर आप डेवलप प्लॉट लेते हैं कब्जे वाला, तो वो आपको प्लॉट्स जो है इस वक्त जो है वो 130-135 में अच्छा प्लॉट मिल जाता है। तो सूरत हाल इस वक्त कब्जा दे चुका है DHA यहाँ पे अभी देने जा रहे हैं C3 के अंदर। B3 के अंदर ऑलरेडी DHA डेवलप प्लॉट्स जो है उसका कब्जा दे चुका है, बड़े 3 से 4 पार्क बन रहे हैं B3 के अंदर और C2 के अंदर 2 पार्क बन रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल है इस वक्त, तमाम गलियां जो हैं वो डेवलप की जा रही हैं। आपको टोटल हम अपडेट कर रहे हैं इस तरह का जो सूरत हाल है, जब ये तैयार गलियां होंगी तो किस तरह की सूरत हाल होगी, जो डेवलप हो रही हैं, जो नॉन डेवलप है, फुटपाथ लग रही हैं, सीवरेज का काम हो रहा है, सामने जो स्ट्रीट्स अभी जो है उसके अंदर आप देख सकते हैं अभी जो है ऐसे काम चल रहा है। तो ये इस वक्त डेवलपमेंट हो रही है DHFA 6 सेक्टर C3 की, ये सूरत हाल है सारी की सारी। जी हाँ, तो ये डेवलपमेंट इस वक्त आपको दिखा रहे हैं DHFA 6 C3 की, C3 एक्सटेंशन इसको बोलते हैं इस सेक्टर को। काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर लोगों के प्लॉट्स हैं, काफ़ी बड़ा सेक्टर है ये, और इस वक्त यहाँ पे डेवलपमेंट की सूरत हाल आपके सामने है। काफ़ी तेज़ी के साथ आपको नज़र आएगी डेवलपमेंट, कटिंग लैंड हो रही है, रोड स्ट्रीट्स बन रही हैं, फुटपाथ लग रहे हैं, पार्किंग का काम हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई है, जो तमाम चीज़ें जो होती हैं उसके ऊपर काम हो रहा है इस वक्त DHFA 6 का सेक्टर C3 के अंदर। प्राइस मैंने आपको अपडेट कर दी है इस वक्त, अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये सबसे अच्छी इन्वेस्टमेंट है। करोड़ प्लस माइनस में आपको यहाँ पे प्लॉट्स मिल जाते हैं, आने वाले वक्त में 2 से 4 साल अगर आप इसको होल्ड करते हैं तो ये आपका प्लॉट मिनिमम जो है वो 4 से 5 करोड़ रुपए पे स्टैंड करेगा। तो इस वक्त यहाँ पे बेसिकली देखा जाए तो ये एरिया अभी आपको जैसे नजर आ रहा है, इसके अंदर बहुत सारी अभी पोटेंशियल है। जिस तरह इसमें सबसे बड़ी जो डेवलपमेंट इस एरिया के अंदर होगी वो है डडोचा डैम के ऊपर काम स्टार्ट हो चुका है, इंशाल्लाह वो 2026 के अंदर काम उसका जो है कंप्लीट हो जाएगा। डडोचा डैम बनने के बाद ये जो है एरिया उसकी ना, इसको समझ लें कि यहाँ पे जो लोगों की भी इन्वेस्टमेंट है उसको वो डबल हो जाएगी,
वो बड़ी डेवलपमेंट है इस एरिया के अंदर डोडोचा डैम की, उसके साथ साथ और बड़ी डेवलपमेंट हो रही है। अभी DHA यहाँ पे बड़े बड़े कमर्शियल्स लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसके अंदर अपार्टमेंट्स होंगे, कमर्शियल शॉप्स होंगी और बड़े ब्रांड्स यहाँ पे लेके आएगा डैम के आसपास। तो उससे इस सेक्टर को, इस फेज 6 को और 5 को, मतलब यहाँ पे जिन लोगों की इन्वेस्टमेंट होगी उसमें डबल ट्रिपल फायदा होगा। बेसिकली DHA का अपना जो हेड ऑफिस है जहाँ ट्रांसफरें होती हैं सारी DHA की, वो यहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगी, उससे भी काफी ज्यादा फायदा होगा इस एरिए को। उसके बाद रिंग रोड का जो फेज 2 है वो यहाँ से बनेगा, इसी फेज 6 के इस एरिए से गुजरेगा C3 के बिल्कुल साथ से ही, तो उससे भी काफी ज्यादा फायदा होगा। आने वाला दौर जो है इस एरिए का है, इस इलाके का है, यहाँ पे जो लोग भी अभी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है। ज्यादा लॉन्ग इसको चलाएं, लॉन्ग से मुराद 2 से 4 साल आप इसको होल्ड करें, इंशाल्लाह आपको प्रॉफिट मिलेगा। ये DHA फेज 6 के अंदर इस वक्त बेहतरीन आप डेवलप लॉट कब्जे वाला अगर फॉरन घर बनाना, सेक्टर ए में ले सकते हैं, सेक्टर B3 में ले सकते हैं अगर साल डेढ़ साल के अंदर आपने घर बनाना है, C3 के अंदर आप ले सकते हैं 2 से 4 साल एज ए इन्वेस्टमेंट अगर होल्ड करते हैं, या फिर 2-4 साल बाद आपका प्लान है घर बनाने का, तो उस हिसाब से ये बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है। तो ये बेसिकली डेवलपमेंट आपको दिखा रहे हैं, काफी ज्यादा लोगों की इसके अंदर इन्वेस्टमेंट है भी है, हमारी वीडियो देख के वो कमेंट्स करते रहते हैं C3 के बारे में बताएं। तो ये हम C3 का आपको आप देख सकते हैं, ओवरऑल आपको सारी जगह पे इस वक्त काम लगा हुआ नजर आएगा, चाहे इसमें लेक्स जो नाले हैं वो बनते हुए आपको नजर आएंगे, जो भी काम है इसके अंदर पेंडिंग सारे के सारे होते हुए नजर आएंगे। ये दूसरी साइड भी अभी आपको विजिट करवा देते हैं, यहाँ पे भी इस वक्त आप देखें डेवलपमेंट का काम जो है वो हो रहा है इस वक्त, स्ट्रीट्स जो हैं वो बनाई जा रही हैं, फुटपाथ, सीवरेज, जितने भी काम्स हैं वो हो रहे हैं इस वक्त। तो बात ये कर रहे थे कि डेवलपमेंट के साथ साथ जैसे जैसे ये डेवलपमेंट होती जाएगी, प्राइस इंक्रीज होती जाएगी, चीजें बेहतर होती जाएंगी। इस वक्त वैसे ओवरऑल रेट काफी ज्यादा डाउन चल रहे हैं, यहाँ पे लोगों ने 40-50 में भी प्लॉट खरीदे हुए हैं, ठीक है, लेकिन रेट अभी डाउन चल रहा है, इसलिए अच्छा प्लॉट जो है वो आपको 125 तक कॉर्नर का प्लॉट मिल जाता है, ठीक है, कॉर्नर। और इसी तरह जो नॉन डेवलप एरिया सेमी डेवलप प्लॉट्स हैं वो 110 तक 1 करोड़ प्लस माइनस में आपको प्लॉट्स कीमत मिल जाती है यहाँ पे। तो ये इस वक्त DHA Phase 6 सेक्टर BC3 का आपको हाल दिखा रहे हैं, डेवलपमेंट दिखा रहे हैं, चीजें बता रहे हैं। ये आगे तक अभी रोड के ऊपर क्रैश पड़ी हुई है, काम हो रहा है, ये रोड ब्लैक टॉप हुई है अभी रिसेंटली, ये देखें, तो काम इस तरह चल रहे हैं यहाँ पे। DHA इस वक्त तमाम जो साइडें हैं जिसकी भी हैं, खासकर DHA Phase 6 के अंदर बहुत पैसा लगा रहा है, ये साइड चल रही है इस वक्त, फुटपाथ लग रहा है, चीजें ये चल रही है आपके सामने है, ओवरऑल डेवलपमेंट आपके सामने है इस वक्त। अभी टाइम है इन्वेस्टमेंट करने का, असल में हमारे पाकिस्तान में या मुल्क के अंदर जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं वो उस टाइम पे पीक टाइम के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, और लो टाइम के अंदर जब सेलिंग टाइम होता है बेच रहे होते हैं, और जब परचेजिंग सेलिंग टाइम होता है उस वक्त परचेज कर रहे होते हैं, उल्टा चल रहे होते हैं। तो लिहाजा जब यहाँ पे रेट कुछ डेवलप नहीं था, कुछ चीजें इस तरह की चीजें जो अभी नजर आ रही, डेवलपमेंट जीरो थी, कुछ गली तैयार नहीं थी, तब लोग यहाँ पे 1 करोड़ 60-50 में भी प्लॉट ढूंढ रहे होते हैं। और जब अभी हम बता रहे हैं रेट इस वक्त माइनस चल रहे हैं, 1-10-15 में आपको अच्छा प्लॉट मिल रहा है, तो इस वक्त लोग इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, इस वक्त लोग सोच रहे हैं कि शायद मजीद नीचे जाएंगे। देखिए अभी डेवलपमेंट हो रही है, डेवलपमेंट जब हो रही है, चीजें तैयार हो रही है, प्लॉट बन रहे हैं, तो रेट क्यों डाउन जाए, अभी रेट डाउन जाने का कोई मकसद बनता नहीं है। अभी आप इन्वेस्टमेंट करें, अगर फर्ज करें अभी 12-15 लाख आपका प्लॉट जो है वैसे ही डाउन चल रहा है, जैसे ही ये मार्केट तेज होना शुरू हो जाएगी लोग फिर उस वक्त प्लॉट ढूंढना शुरू कर देते हैं, वही लोग जो 1-12 में अभी प्लॉट दे रहे हैं फिर 1-25 में भी लेने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह की चीजें जो होती हैं इसको जरा फॉलो किया करें, एज ए इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो ये जरूरी, यही टाइम है इस वक्त, बाइंग टाइम है। हर जो बंदा है इस वक्त प्रॉपर्टी को समझता है, जो प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्ट कर चुका होता है उसको आइडिया होगा कि यही टाइम होता है इन्वेस्टमेंट करने का, ठीक है। जब रेट मार्केट चलना शुरू हो जाएगी, रेट बेहतर होना शुरू हो जाएंगे, तो फिर तो चीजें पकड़ाई नहीं देंगी, फिर आपको अच्छा प्लॉट भी नहीं मिलेगा, फिर आप ढूंढते रह जाएंगे। अभी आप अपनी मर्जी का चॉइस का प्लॉट अपनी मर्जी से चॉइस करके अच्छी लोकेशन पे, टॉप हाइट लोकेशन, कॉर्नर, बुलेवार्ड, जिस तरह का मर्जी प्लॉट लेना चाहें ले सकते हैं। तो अपनी मर्जी से अपनी पसंद से प्लॉट लें, उसको आने वाले वक्त में उसमें प्रॉफिट भी मिलेगा, 2-4 साल उसको होल्ड करेंगे इंशाल्लाह अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हैं यहाँ पे। तो यही टाइम है इस वक्त इन्वेस्ट करने का DHA इस्लामाबाद के अंदर। DHA इस्लामाबाद के फेज 6 की बात कर रहे हैं इस वक्त, 5 मैच्योर हो चुका है, वहां पे कम से कम डाउन गिरा हुआ प्लॉट जो है वो तकरीबन आपको बताया कि 2.5 करोड़ रुपए से स्टार्ट हो रहा है,
और 4.5-5 crore रुपए तक वहाँ पे प्लॉट की वैल्यू है। इसी तरह 6 के अंदर जब हम इंटर होते हैं तो ये प्राइस जो है अभी काफी मुनासिब है। सेक्टर ए से इस वक्त स्टार्टिंग प्राइस 160 है, सेक्टर ए में 160 से 2 crore तक है, और अगर आगे आ जाते हैं B3 में तो 1 crore से 1.20 crore तक आपको अच्छा प्लॉट मिल जाता है। तो ये इन्वेस्टमेंट है इस वक्त DHFA 6 की। सामने आप देख सकते हैं राउंड बोर्ड है, नक्शे पे भी आपने देखा होगा ये बड़ा राउंड बोर्ड है। इसके साथ साथ जो गलियां हैं 25 से लेके 35 नंबर तक वो गलियां आगे नजर आ रही हैं आपको कंटेनर के अंदर, और ये यहाँ पे सारी की सारी कटिंग इस वक्त इस जगह पे हो रही है। डेवलपमेंट नजर आएगी आपको हर जगह पे। तो ये है DHFA 6B3 का आज का विजिट। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, और कमेंट्स में अपनी राय लाजमी दिया करें।